तो आम सहित आज हिरण मैम अच्छा जी कि मुंबई आसुँच बैक पेन अच्छे और मिड बैक पेन भी टी अच्छी तो से गूगल को सर्च कर क्लिनिक को आसुँच ट्रिटमेंट करवा देखिए केमती कौन लगुच मैम अभी थोड़ा ट्रिटमेंट स्टार्ट करेंगे सो जाइए साइड लाइन में करवट लेके मेरी तरफ नहीं सो ढीला रखिए रिलैक्स बॉडी रिलैक्स दैट्स इट लंबा सांस लीजिए बॉडी रिलैक्स रखिए उस साइड देखिए ना उस साइड रिलैक्स सीधा सोइए रिलैक्स रखिए क्रैक ऑफ द ईयर ढीला में आपका थोड़ा इम्बैलेंस है मतलब लेफ्ट साइड थोड़ा छोटा है राइट साइड थोड़ा बड़ा है ढीला छोड़ी ढीला रखिए ढीला रखिए मैम थोड़ा पेट के ऊपर सो जाइए नीचे कर दीजिए यहाँ पे पेन है ना ये वाला कुछ थोड़ा प्रोमिनेंट हो गया आपका स्पाइन मतलब बाहर मतलब पाल्पेट हो रहा है दिख रहा है हाँ ढीला ना रिलैक्स रखिए रिलैक्स रखिए मैम थोड़ा बैठ जाइए पहले से टास्क करने से पहले क्रैक हो गया थोड़ा मैम खड़े हो गए एल्बो फॉरवर्ड हाँ मेरे ऊपर ऐसे ढीला रखिए देखिए मैम पहले जब आप आए थे जो टाइटनेस था अभी कैसा फील हो रहा है थोड़ा रिलैक्स लग रहा है थोड़ा कंटिन्यू कर देंगे तो पूरा ठीक हो जाएगा मैम जो भी हमारा वीडियो देखें उनको क्या सजेस्ट करेंगे या नहीं हमारे लिए बहुत अच्छा लग रहा है और यंग डॉक्टर है बहुत नॉलेजेबल है तो अच्छा है